क्या तुमको कभी समझ में आया कि अगर कोई तुम्हारे बगल में बैठकर उबासी ले रहा है तो उसको देखते ही तुम्हें भी उबासी आ जाए? ये बड़ा अजीब है ना, लेकिन क्या तुमने इसके बारे में कभी सोचा? वैज्ञानिक तो कहते हैं कि ये कोई काला जादू नहीं है, बल्कि हमारी दिमाग की ही एक उपज है, या ये एक सुपर पावर है। अब हम इंसान अपने पुराने दोस्त यानी बंदरों से ही बने हैं, और बंदरों के दिमाग में होते हैं मिरर न्यूरॉन्स, जो बेसिकली दूसरों की हरकतों को कॉपी कर लेते हैं। और यही वजह है कि अगर आप बंदर को हंसते हुए देखो तो वो भी हंसने लगते हैं। अब वही सिस्टम हमारे दिमाग में भी है, और जब हम किसी को रोते, हंसते या खुश होते हुए देखते हैं तो हम भी ऑलमोस्ट वही फीलिंग महसूस करते हैं। इससे एक बात तो पक्की हो गई कि इंसान इस दुनिया का सबसे बड़ा कॉपीकैट है।